So, hi everyone, welcome to the channel. This is the fourth series of interview process and how to prepare for the interview. So, three process हमारे हो गए हैं, right? तो next one is that. What is the fourth one is that? मतलब like fourth process से पहले I need to talk about how to say. Tell me about yourself. This is a very first and mandatory question. Every time you just ask me ना कि कौन से questions आते हैं. So this is the right one. This is the first one question. Okay, tell me about yourself. कितना prepare है? Are you prepared? What do you think? Yes or not? I know prepare kya hoga, but at the time of interview you will feel like I don't know and I can't explain myself, but don't worry. First of all, you need to give a small smile, okay, little smile, itni zyada nahi. Okay, then prepare your, tell me about yourself, which will impress the interviewer and he will raise the questions according to yourself. Because maine apne interview mein yahi kiya tha, especially Cognizant wale interview aur IBM wale interview mein yahi difference tha ki उन दोनों का इंटरव्यू मेरा इतना अच्छा गया था ना, क्योंकि Cognizant में जो जो जॉब रोल के हिसाब से मैंने अपना रेज्यूम प्रिपेयर किया था, जो भी इंटरव्यूज में मैंने टेल मी अबाउट योरसेल्फ बोला था, सारे क्वेश्चंस उससे थे, लाइक वन बाय वन. लिटरली आई कांट फॉरगेट दैट Cognizant इंटरव्यू, बिकॉज आप जो बोलते हो ना उसी से आपके क्वेश्चन पुट अप होते हैं. इन IBM ऑल्सो आई मेंशन आई नो ऑपरेटिंग सिस्टम एंड इंटरव्यूअर आस्क्ड द क्वेश्चन फ्रॉम ऑपरेटिंग सिस्टम एंड दैट टाइम आई वॉज बी लाइक कि वॉट, लाइक ये वाला क्वेश्चन सीरियसली मतलब पूछा जा सकता है. एंड आई वॉज लिटरली वेरी शॉक, क्योंकि आई डोंट नो क्यों मुझे लगा था कि प्रोग्रामिंग से पूछेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल द क्वेश्चन, बट नो, दे रेज द क्वेश्चन फ्रॉम माई टेल मी अबाउट योर सेल्फ और माई रेज्यूम. सो रेज्यूम का इम्पोर्टेंस यू नो वेरी वेल एंड आई रियली क्लियर यू ऑल द लाइक एवरीथिंग एज अ रेज्यूम की क्या क्या होना चाहिए. नहीं, नाउ फर्दर थिंग इज की टेल मी अबाउट योर सेल्फ, मैं बताती हूँ, उसको रटो मत. रटो इन द सेंस कि आपको इस वे में बोलना है कि आपको याद भी रहा और आप भूलो भी ना, और ऐसे लगे भी ना कि आप रट के आए. तो सबसे पहले टेल मी अबाउट योरसेल्फ, लाइक माय नेम इज चंद्रा, बेसिकली आई एम फ्रॉम हियर, या आई बॉर्न एंड ब्रॉट अप फ्रॉम हियर, एंड करेंटली आई एम स्टेइंग इन बैंगलोर. दैट टाइम आई वॉज इन बैंगलोर. सो रिसेंटली आई कम्प्लीटेड माई हायर एजुकेशन विद लाइक बी टेक, एम टेक, एम सी ए, बी सी ए. राइट नाउ आई एम डूइंग दिस. If I'm talking about my academics and if I'm talking about my graduation, तो graduation में आपने जो जो languages पढ़ी है या normal अपने graduation में, तो आपने कहाँ से किया. In short, don't go for like my college name is this, it is located in this and all. ऐसा कुछ नहीं बताना है, just कि I completed my ग्रेजुएशन फ्रॉम दिस प्लेस एंड स्पेशलाइजेशन आपकी किस में है. और उसके बाद आप बता सकते हो अगर आपने किसी फंक्शन में पार्टिसिपेट किया है या फिर आप किसी कल्चर एक्टिविटीज में अगर इंक्लूडेड थे, तो यू ऑल्सो कैन मैंशन दैट थिंग. आर यू सर्चिंग फॉर अ मेंटर और अ पर्सन हु विल गाइड यू? इफ यस, देन ज्वाइन अन अकेडमी चैंप टेस्ट. दिस टेस्ट विल गिव यू द डायरेक्ट एक्सेस टू लर्न फ्रॉम द इंडिया टॉप मेंटर्स, टॉप एजुकेटर्स हु विल ट्रेन यू, हु विल गिव यू all the right path for your future. What you all to do, just go and register for the Unacademy Champ test. Go and just do the test and you will get the access from learning the India's good top educators. Another thing is, no matter you are plus or non plus, just go and register. Second thing is mechanical, non mechanical, it's okay. If you are targeting for ESE and GATE for 2022 and 2023, so this is a right platform, just go and enroll that. And for the further discount in the Unacademy, you can use my code thischandra45. And another details you can see here in the screen below. I will give you all the links in the description. So if you want to join, so just go directly to the link and join them. Another thing is ki jab wo bata do, then short short description mein batana ki aapne apna 10th or 12th kahan se kiya hai, intermediate and high school. Then you need to also say like your percentage, if you having a good percentage. Good percentage means 60+, then okay. If less than 50, no need to say like your percentage is this. Let's let it be. Just say ki I have completed my intermediate and high school from this college. Now this is the most important thing. Ki ab main iska flow batati hu ki maine kaise kiya tha. How I did like ki I prepared it from my internship to the full stack development course. Jo journey tha na, I explained everything. In short term, not long term. I told him ki I did an internship from this company where I worked in this project, my role was there and this. Okay, then again I did the certifications from this thing and isme achieve, and I know the technical things as well. हमेशा याद रखना अपना इंटर्नशिप बताना है, ट्रेनिंग बताना है. तो मैंने भी उस सीक्वेंस बताया था कि मैंने रिसेंटली ये ट्रेनिंग किया था, अभी मैं ये कर रही थी, वो तो मैंने ऊपर बता दिया. नाउ रिसेंटली आई हैव डन लाइक इन माई कॉलेज टाइम आई डिड दिस ट्रेनिंग, देन आई डिड दिस ट्रेनिंग, आई डिड दिस मच सर्टिफिकेशन एंड ऑल, एंड आई एम गुड इन टेक्निकल.
Now, what is the second last step is that you need to understand and you need to say to the interviewer that you are good in technical terms. Like I told, HTML, CSS, JavaScript, and Java, and I know the Python as well, but I'm more good in Java because right now I'm working in Java. So, but apart from the technical things, I like to communicate, I like to team coordination because I was a coordinator of an event in my college. आपको ऐसे करके बताना है क्योंकि अगर आपने चीजें की है ना तो आप बता सकते हो. ठीक है, ये चीजें बतानी है. लास्ट थिंग आपको बोलना है कि my hobby is like this. थोड़ा सा बोलना है, ज्यादा नहीं बोलना है हॉबी एंड ऑल के बारे में. सो एंड एट द लास्ट आपको ये चीजें, अब मे भी हो सकता है कि किसी ने इंटर्नशिप नहीं की हो तो वो क्या ऐड करेगा, वो अपने कॉलेज की चीजें बता सकता है कि आपने एज अ प्रैक्टिकल ये चीजें वेबसाइट बनाई है या आपने इस टूल पे वर्क किया है, आप इस टूल में एक्सपीरियंस हो. तो आपके टेल मी अबाउट योरसेल्फ से पता चल जाता है कि बेसिकली आपकी प्रिपरेशन कहाँ से है, और वही पॉइंट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है. वो आपको पता होना चाहिए कि इफ यू आर गुड इन जावा सो यू नीड टू मेंशन दैट यस यू आर वर्किंग इन जावा राइट नाउ. इफ लेट सपोज माइट बी पॉसिबल ही आस्क क्वेश्चन फ्रॉम पाइथन, दैट नॉट मीन यू आर नॉट गुड इन जावा एंड ऑल. आप कह सकते हो कि अभी मैं रिसेंटली जो मैं वर्क कर रहा हूँ करेंटली मैं जावा टेक्नोलॉजी में वर्क कर रहा हूँ, तो आप उससे वो क्वेश्चन पूछेंगे. सो इट डजंट मैटर कि आप किस टेक्नोलॉजी में वर्क करो, मैटर इज दैट कि यू नो द बेसिक्स, यू नो हाउ टू से द टेल मी अबाउट योरसेल्फ. और लिसन, अगर टेल मी अबाउट योरसेल्फ आपने बहुत अच्छे से बोल दिया ना तो योर होल इंटरव्यू विल गो वेरी वेल, वेरी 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 वेल. इवन दो यू ऑल्सो विल फील कॉन्फिडेंट कि यस नाउ सबसे हैवी क्वेश्चन हो गया है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पता होता है ये क्वेश्चन यू नो वेरी वेल कि हर इंटरव्यू में पूछा जाता है कि टेल मी अबाउट योरसेल्फ. सो इट इज ऑल अबाउट यू कि हाउ यू विल टेल दैट हु यू आर. ओके, हु आर यू एंड फ्रॉम वेयर आर यू एंड इन विच टेक्नोलॉजी यू आर गुड. सो दिस इज ऑल अबाउट यू नीड टू से. सो आई होप कि टेल मी अबाउट योरसेल्फ कैसे कहना है, क्योंकि देखो सबका डिफरेंट हो सकता है. आई हैव माई डिफरेंट इंट्रोडक्शन, माई डी पॉसिबल यू हैव योर डिफरेंट इंट्रोडक्शन, क्योंकि स्किल्स मैटर करती है, इंटरेस्ट मैटर करता है, और जरूरी नहीं सबका इंटरेस्ट और मैटर सेम करे. तो बस आइडिया आपको लेना है, कुछ ज्यादा नहीं बोलना है, कम भी नहीं बोलना है, बट यस जो भी आप बोलो सच बोलना. सो अगर वीडियो अच्छा लगा तो जस्ट गो एंड कमेंट बिलो एंड टेल मी अबाउट योर सेल्फ. ओके, इफ यू आर कम्फर्टेबल यू कैन जस्ट कमेंट मी टू इन 3 lines दैट टेल मी अबाउट योर सेल्फ. एंड बाय द वे दिस इज माई पर्सनल एक्सपीरियंस, क्योंकि मैं अब 5-6 इंटरव्यू दे चुकी हूँ ना, मुझे अब डर नहीं लग रहा था. मेरे लास्ट के इंटरव्यू से 4 seconds में मुझे लग रहा था, बट मुझे पता था, पता है टेल मी अबाउट योर सेल्फ बोलते हैं हमेशा एक चीज को याद रखना कि आपको ये सोचना है कि बस ये वाला क्वेश्चन है, अगर आप इसको बहुत कामली तरीके से दोगे ना एक प्यारी सी स्माइल के साथ तो ना चीजें बहुत ईजी हो जाएंगी. और ये मौका सिर्फ आपके हाथ में होता है, तो इसे जाने मत देना. प्रिपेयर वेरी वेल और कॉपी में लिख लेना, जस्ट नोट इट डाउन एवरीथिंग इन योर नोटबुक. मैंने भी ऐसा किया था, क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है ना कि बोलते बोलते आप चीजें कुछ स्किप कर जाते हैं, उसे रटना नहीं बोलता है. तो आप मेंशन कर लो, की पॉइंट्स बना लो कि आपको ऐसे ऐसे की पॉइंट्स बोलने हैं इसके बाद ये, तो वो प्रिफर मैं तो यही प्रिफर करूंगी कि अगर थोड़े से भी वो तो एक पन्ने में लिख लो. और इंटरव्यू से पहले कोई टेंशन मत लेना, आधा इंटरव्यू होने से आधे घंटे पहले फ्री हो जाना. कोई टेल मी अबाउट योरसेल्फ रटने की जरूरत नहीं है, कोई कॉपी रटने की जरूरत नहीं है. टेक अ डीप ब्रेथ एंड से ऑल इज वेल और हो जाएगा. बट उससे पहले आपको प्रिपेयर करना है इंटरव्यू के जस्ट 1.5 hours पहले. स्ट्रेस मत लेना, क्योंकि जो चीज आपको आती होंगी वो भी नहीं आएंगी. सो गुड लक, होप यू ऑल आर डूइंग वेल, यू विल गेट द जॉब. एंड वन मोर थिंग, वन ऑफ माई फ्रेंड हु इज फ्रॉम जे स्पाइडर, ही connected me through the YouTube and Instagram, and he joined J Spider after my videos and all, and he also contact to me how to do and all. He's a very very good person, I can't reveal his name. Recently he got place in Capgemini, so I'm very happy for him. At last na aapka hard work aapko result deta hai, and he got the result, seriously got the result. He is from J Spider, aur usse opportunity bhi J Spider se hi mili hai. I'm not saying ki J Spider ja kar ke kar lo, I'm just let you know कि कोशिश करने वालों की हार नहीं होती. एंड congratulations फॉर दैट पर्सन एज वेल. सो see you in my next vlog. होप यू आर डूइंग वेल. Bye bye.